मैं हमेशा से एक बड़ा आदमी बनना चाहता था। मैं जानता था कि एक दिन आएगा जब लोग मुझे जानने लगेंगे, पहचानने लगेंगे, और वो दिन उन लोगों के लिए सबक का दिन होगा जो मुझ पे यकीन नहीं करते थे, विश्वास नहीं करते थे। हाँ, माना थोड़ा सा आलसी था मैं, लेकिन गैर जिम्मेदार तो नहीं था ना। अब आप खुद ही सोचिए ना, बादल का गरज कर बरसने वाला पानी और हवा एक पौधे को कितना झुका सकता है? झुका सकता है। कभी वो पौधा भी तो पेड़ बनकर दिखाएगा ना। तो वो पौधा पेड़ बनकर दिखा दिया। लेकिन हाँ, जिंदगी में हर वक्त एक जैसा तो नहीं होता। कभी वो भी वक्त आया जब मैं खूब फुट फुट कर रोया, खूब फुट फुट कर रोया। ऐसा लगता था कि मानो कुछ है ही नहीं आगे। फिर ना एक आवाज आती थी अंदर से जो कहती थी कि देखो दीपांशु, तुम खत्म नहीं हुए हो, तुम लड़ोगे और आखिरी सांस तक लड़ोगे। नतीजा चाहे कुछ भी हो, तुम लड़ोगे। और लड़ते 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 आज मैं कॉलेज टॉपर हूं।